प्रॉपर म्यूनसिपैलिटी वाले उनसे चार्जेस लेते हैं, बट वो कहाँ पैसा यूज़ होता है इसके बारे में तो हमें यहाँ पे कुछ भी ऐसा दिखने को नहीं मिलता है। जहाँ भी देखो वहाँ पे गंद फैली हुई, आप अभी भी कहीं पे भी आप कैमरा घुमाओ, सिर्फ लिफाफे, कचरे। यहाँ पे पहले तो एडमिनिस्ट्रेशन से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो यहाँ प्रॉपर डस्टबिन लगाए, और यहाँ पे जो गिने चुने डस्टबिन हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। अगर मैं अभी आवाम से रिक्वेस्ट भी करती हूँ कि वो प्रॉपर डस्टबिन में अपना जो भी कूड़ा वो या जो खाना के लिए चीज़ें लाती है वो सब कूड़ा जो बाहर ना फेंके, डस्टबिन में फेंके, बट यहाँ पे डस्टबिन ही नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाज़रीन। मैं आपका मेज़बान आकिब ज़हूर और आप देख रहे हैं दैनिक सवेरा। नाज़रीन किराम, इस टाइम हमारे साथ मौजूद हैं सोशल एक्टिविस्ट महनाज जी। इन्होंने हमें फ़ोन करके यहाँ पे बुलाया, इनसे बातचीत करते हैं कि किस चीज़ को लेके आपने मीडिया को इस टाइम यहाँ पे बुलाया। महनाज जी, क्यों आपको इस टाइम मीडिया का सहारा लेना पड़ा पहले तो और मैं यहाँ पे आपका मीडिया के सामने आना पड़ा, शुक्रिया किस चीज़ अदा को लेके? करना चाहती हूँ कि आप यहाँ पे आए। और जो बेसिकली जो मुद्दा है मेरा, पहले भी कुछ दिन पहले भी मैंने एक वीडियो अपलोड की थी चौगान को लेके। जहाँ तक मुझे देखने को आ रहा है कि जो हालत इस टाइम चौगान की है वो बहुत खस्ता हालत में है। एज़ पर जो हमने पहले देखा है कि ग्राउंड की जो खूबसूरती थी वो बहुत ही अच्छी थी, क्योंकि कोई ऐसा इंसान नहीं था कि जो ये नहीं चाहता था कि हम ग्राउंड में जाके घूम के आएँ, एक एक वॉक करके आएँ, चाहे वो छोटी वॉक क्यों ना हो। गर्मियों में देखे जाए तो सुबह 6 बजे 5 बजे से ही लोग आना शुरू हो जाते थे। बट जो आज ग्राउंड में हालत है, इतनी गंदगी फैली हुई है, उसका तो मुझे लगता है क्या ही बताऊँ, कि लोगों ने इतनी गंद मचा दी है इस ग्राउंड में, ग्रीनरी ख़त्म हो चुकी है। यहाँ पे आने वाले जितने भी लोग हैं वो ऊपर से वो नहीं ध्यान दे पा रहे हैं, इतनी जो गंद मचाई हुई है यहाँ पे। तो मुझे यही लगता है कि इस बारे में लोगों को सोचना चाहिए, इसको साफ़ सुथरा रखने के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही चाहिए। डस्टबिन तो वैसे मैंने तो अभी एक राउंड लगाया तो मुझे गिने चुने 2 ही मिले, और वो भी इतनी बुरी हालत में कि वो सड़ चुके हैं, और लोग तो उसमें डालने के बजाय कि बाहर ही डाल रहे हैं। उसमें तो मैंने कुछ कूड़ा देखा भी नहीं है, जो मैंने कूड़ा देखा है वो बाहर है। और म्युनिसिपैलिटी जब भी यहाँ पे कुछ भी कोई प्रोग्राम होता है या लोग एग्ज़िबिशन लगाते हैं या कुछ भी यहाँ पे होता है, उससे जो पैसा जनरेट करते हैं, हालाँकि वो लेते हैं, चार्जेस लेते हैं। पहले भी बड़ी सारी ऐसी वीडियोज़ अपलोड हो चुकी हैं जिसमें प्रॉपर म्यूनसिपैलिटी वाले उनसे चार्जेस लेते हैं, बट वो कहाँ पैसा यूज़ होता है इसके बारे में तो हमें यहाँ पे कुछ भी ऐसा दिखने को नहीं मिलता है। जहाँ भी देखो वहाँ पे गंद फैली हुई, आप अभी भी कहीं पे भी आप कैमरा घुमाओ, सिर्फ लिफाफे, कचरे। और यहाँ प्रॉपर वॉशरूम भी बने हुए हैं, बट वॉशरूम के बाहर भी लोगों ने इतनी गंद मचाई हुई है, जबकि सबको पता है इस ग्राउंड में बहुत सारे लोग आते हैं घूमने के लिए, बच्चे आते हैं। और जो ये बड़े बड़े जो लोग ये गंद मचाते हैं, उनको कम से कम इतना ध्यान रखना चाहिए कि इन सब चीज़ों से सिर्फ बीमारियां फैलेंगी और इससे कुछ नहीं होगा। जो ये डस्ट है इतनी, इस ग्राउंड की जो हालत है, ग्रीनरी ख़त्म हो गई है, उस वजह से तो मुझे लगता है यहाँ पे आए दिन कोई अब आना भी नहीं चाहता है। जैसे पहले लोग इतने आते थे, अभी भी कुछ लोग आते हैं, दिखते हैं, बट जो पहले इतना क्राउड होता था उसके मुकाबले अब बहुत कम है। अभी सिर्फ संडे को ही दिखने को मिलता है यहाँ पे क्राउड, बाकी तो मुझे नहीं लगता कि लोग यहाँ पे अब आना भी पसंद करेंगे। क्योंकि कुछ लोग देखो कि इतनी इतने वॉशरूम होने के बावजूद भी लोग कैसे बाहर शौच कर रहे हैं, बहुत गलत बात है। एडमिनिस्ट्रेशन से तो मैं यही कहूँगी कि अगर आप इस जगह को मैं यूज़ कैमरा, एक करते मिनट एक हो। मिनट, मैं कैमरामैन से गुजारिश करता हूँ थोड़ा सा हाँ कैमरा प्लीज़। घुमाने की कोशिश करें। और इस टाइम भी आप देखें, आप ये देख सकते हैं, लाइव वीडियो से आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं किस तरीके से लोग यहाँ पे इस टाइम वॉशरूम होने के बावजूद भी बाहर शौच कर रहे हैं। ही मुझे हमें क्या, हम सबको पता है कि इतना सर्दियों का टाइम है और बारिश की एक बूंद नहीं पड़ रही है। तो लोगों को खुद सोचना चाहिए कि पहले ही ऊपर वाला हमसे इतना नाराज़ है, और फिर हमारे भी उसमें इतना योगदान है इन सब चीज़ों को बिगाड़ने में। गिने चुने कुछ हमारे पास चिनार के पेड़ हैं, उनको भी बिल्कुल वो सूख गए हैं एकदम से। और दूसरी बात कि आप बोल रहे हो फेस्टिवल जो भी होता है वो सब चीज़ें हम इस ग्राउंड में ही करते हैं, चाहे दशहरा हो, हिंदुओं का कोई फेस्टिवल हो, मुस्लिम्स का कोई फेस्टिवल हो, इवन कि यहाँ पे बड़े दिन होते हैं, उस दिन भी हमें लोग बाहर से जो टूरिस्ट आते हैं वो स्पेशली इस चीज़ को सुन के आते हैं इस ग्राउंड में कि भाई एक ही ग्राउंड है किश्तवाड़ में जो बहुत फेमस है, और यहाँ पे आके लोग फ़ोटो शूट करते हैं।
बट मुझे ये लगता है कि वो भी अब कुछ देर के बाद यहाँ आना ही छोड़ देंगे कि जितनी खस्ता हालत अभी ग्राउंड की है, जितना ये बेकार हो चुका है, इसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा है। लोग इतना डिपार्टमेंट अगर नहीं पहुंचता है तो कम से कम अवाम को इतना ज़िम्मेदार होना चाहिए कि वो अगर यहाँ आते हैं, साथ में खाने पीने की चीज़ें लाते हैं, तो उनको प्रॉपर आप कहीं डस्टबिन में फेंको, बट ऐसे कहीं ना फैलाओ कि जैसे यहाँ दिखने को मिलता है। अब यहाँ पे एग्जीबिशंस होती हैं, उनसे जो पैसा आता है वो कहीं यूज़ होने को मुझे नहीं लगता है कि कहीं दिखता है। जो यहाँ पे टूर्नामेंट्स वगैरह होता है, अभी पिछले दिनों जो मैच वाला इतना सीन बड़े बड़े हुए यहाँ पे, पिचेस तो उन्होंने इतनी महंगी बना दी, बट उसके बाद जो यहाँ पे गंद देखने को मिला, मुझे लगता है कि उस गंद को तो इतना तो वहाँ नहीं होगा जहाँ पे ये डंप करते हैं सारा कूड़ा, कि जितना यहाँ पे कूड़ा दिखने को मिला। हालांकि मैंने उस दिन एक ही राउंड लगाया था, बट लिटरली मेरा मन नहीं किया कि मैं यहाँ खड़े रहूँ। जब हम पहले कभी अपने पेरेंट्स के साथ आते थे तो मतलब यहाँ इस साइड से एंट्री पॉइंट था तब, तो हम आते ही सबसे पहले अपने शूज़ कैरी करते थे हाथों में और हम चलना स्टार्ट हो जाते थे, कि इतना अच्छा हुआ करता था। बट अभी जब बड़ा दिन हुआ तब मैं आई तो मेरे अपने बेटे ने बोला कि मम्मा प्लीज़ आप घर चलो, यहाँ पे बहुत डस्ट है, कि आधा तो ग्राउंड मुझे लगता है खाली हो गया, ग्रीनरी तो एकदम मुझे दिखने को ही नहीं मिलती है। तो हमारे किश्तवाड़ में मुझे लगता है एक यही चीज़ हमारे पास है, इसके अलावा हमारे पास कुछ नहीं है। यहाँ पे पहले तो एडमिनिस्ट्रेशन से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो यहाँ प्रॉपर डस्टबिन लगाए, और यहाँ पे जो गिने चुने डस्टबिन हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। अगर मैं अभी आवाम से रिक्वेस्ट भी करती हूँ कि वो प्रॉपर डस्टबिन में अपना जो भी कूड़ा वो या जो खाना के लिए चीज़ें लाती है वो सब कूड़ा जो बाहर ना फेंके, डस्टबिन में फेंके, बट यहाँ पे डस्टबिन ही नहीं है। तो एडमिनिस्ट्रेशन को चाहिए कि और ज़्यादा से ज़्यादा डस्टबिन यहाँ पे लगाएं, और जो इन्होंने सिटिंग के लिए यहाँ पे काफ़ी चेयर्स लगाई हुई हैं वो ना के बराबर हैं, सारी टूट गई हैं, और जिस एरिया में वो बनाई गई हैं, जिस एरिया में वो लगाई गई है, वहाँ पे सिर्फ हमें कूड़ा दिखने को मिलता है। तो म्यूनसिपैलिटी का मुझे लगता है कि कोई योगदान ही नहीं है सफाई के, और वो कुछ नहीं कर रहे हैं, ना कि सिर्फ ग्राउंड में, बट आप टाउन एरिया में भी देखोगे तो उनको सिर्फ रिक्वेस्टें करनी पड़ती है कि प्लीज़ यहाँ पे सफाई करो, प्लीज़ यहाँ से कूड़ा उठाओ, मगर उनके कान पे जूं तक नहीं रेंगती है कि हम इस बारे में ध्यान दें। तो मुझे यही है कि अपील कर रही हूँ सबसे कि इस ग्राउंड की तरफ ध्यान दें, और इसको खूबसूरत बनाने के लिए हम सब की एक ज़िम्मेवारी बनती है, क्योंकि ये एक विरासत है जिसको हमें सेव करना है, बचाना हुआ है। आरावली वाला केस जो चल रहा था, इशू चल रहा था, बहुत बड़ा मुद्दा था जिसमें पूरे जंगल ही ख़त्म करवाए जा रहे थे, इसलिए कि वहाँ पे कुछ और वो जो लैंड थी वो किसी और में यूज़ करना चाहती थी गवर्नमेंट। तो अगर हमने अभी भी इस ग्राउंड अपने ग्राउंड को ध्यान नहीं दिया तो मुझे लगता है आने वाले टाइम में हमें ये ग्राउंड भी नहीं मिलेगा, यहाँ पे भी हमें कुछ और ही दिखने को मिलेगा। तो इसको बचाने के लिए मुझे लगता है हम सबको इसकी तरफ ध्यान देना चाहिए। हमारी पूरी आवाम, जितनी भी किश्तवाड़ के जितने भी लोग हैं, प्लीज़ आप इस चौगान को बचाने के लिए अगर थोड़ा सा भी 1% भी आप करते हो तो मुझे लगता है वो बहुत बड़ी बात है। और मैं ये भी बोलना चाहूँगी कि अगर मेरी बातों का इतना असर नहीं भी हो, अगर 10 में से 4 या 5 लोगों को भी मेरी बात समझ आए, क्योंकि ये जो ग्राउंड है ये हमारे लिए नहीं है, हमारे आने वाले बच्चों के लिए भी है, हमारी पूरी आगे जितनी भी जनरेशन आएगी उन सब के लिए ये एक गिफ्ट है। इसको बचाने के लिए हमें कुछ ना कुछ तो करना चाहिए, नहीं तो फिर हमारे पास ये भी नहीं बचेगा, सिवाय ग्राउंड के किश्तवाड़ वालों के पास कुछ भी नहीं है। मुझे नहीं लगता और कुछ है भी यहाँ पे। तो थैंक यू।